आज जैसे ही मैं छत पर अपने पिजन्स को दाना डालने गया, वो तो पहले से ही इंतजार में थे। मैंने भी वेट ना करते हुए फौरन उनको दाना दिया। फिर मुझे एहसास हुआ कि मेरे कुछ पिजन्स मिसिंग है। इसी बात का पता करने के लिए मैं डरबे में गया तो मेरी दो फीमेल पिजन्स अपने अपने नेस्ट्स में बैठी हुई हैं। ये देखकर मेरे माइंड में बस एक ही चीज आई, वो थी ये। जी हाँ, हमारी इन दो फीमेल पिजन्स ने अंडे दिए हुए हैं। और जैसा कि आपको पता है, इस वक्त पंजाब में सख्त गर्मी का मौसम है और इन दिनों ये मुश्किल से ही हैच कर पाएंगी। इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए मैंने सोचा क्यों ना हम इन अंडों की कैंडलिंग कर लें, ताकि पता तो चले अंडे ठीक हैं या खराब। तो जैसे ही मैं फीमेल के करीब गया तो इसका गुस्सा आप देख ही सकते हैं। कैंडलिंग करने के बाद अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि चारों के चारों ही अंडे अनफर्टाइल थे।